साथ में भागना चाहोगी? ऐसे मैं लड़ भी सकता हूँ, तुम्हारे पास बच निकलने का मौका रहेगा। मैंने अब तक बहुत से लोगों की जान ली है। अगर आज तुमने मुझे भागने दिया तो मेरे किए हुए खून का इल्जाम तुम पर भी आ सकता है। इसका अंजाम पता है? हाँ पता है, पर मेरे पास और कोई रास्ता भी नहीं है। मैं अब भी तुम्हें पसंद करता हूँ। मेरा कोई और नहीं है दस दत्ता दुनिया नू, जदों भी आवे अपने नाल लावे खुशियां नू, जदों भी दूर जावे जान साडी कट जावे, सज्जणा है तेरे कोल वसना ही जावे, मुस्कुरा के ले लेती है साडी जिम्मेवारी, नी मैं नहीं किती कदी भी तेरे तो बदगुमानी, तू मेरा